एवरीवन, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू माय चैनल। अभी शाम के 6 बज रहे हैं और जैसे यहाँ पे बहुत तेज़ तूफान आया था। जैसे कि राजस्थान में आपको पता है रेगिस्तान एरिया है, यहाँ पे नीचे ग्रासेस नहीं होती हैं, सिर्फ सैंड ही होता है। तो यहाँ जो है अचानक से इतना तेज़ तूफान आया और हमने पूरा विंडो डोर सारे क्लोज कर लिए। अगर हम क्लोज नहीं करेंगे तो जितने भी डस्ट है ना सारे घर के अंदर आ जाते हैं। तो हमने फटाफट सारे जो विंडोज़ थे, डोर्स, गेट वगैरह सारे बंद कर लिए। और उसके बाद जो थोड़ी देर के बाद थोड़ी सी बूंदाबांदी, हल्की सी बारिश हुई, इसकी वजह से ग्राउंड गीला हो गया और हमने डोर ओपन किया एंड देन रूम थोड़ा सा ठंडा हुआ। और साथ ही जो सेंट वगैरह थे जो घर पे उड़ के आ रहे थे वो भी आने बंद हो गए। और अब का जो मौसम है ना बहुत ही सुहाना हो गया है। और अभी का जो मौसम है ना बहुत ही सुहाना हो गया है। ऊपर देखिए आसमान में बादल छाए हुए हैं और तेज़ हवाएं चल रही है, पेड़ पौधे के सारे पत्ते हिल रहे हैं और अभी बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ का जो मौसम के बारे में आपको थोड़ा सा मैं बता दूँ। यहाँ पे ठंडी में एकदम ठंडी एक्सट्रीम कोल्ड वेदर होता है एंड समर में एक्सट्रीम हॉट होता है, बहुत तेज़ गर्मी होती है। दिन के टाइम में बहुत गर्मी होती है और शाम के टाइम में जैसे ही बालू ठंडा होता है पूरी ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगती हैं, तो शाम को सही रहता है। हाँ, घर के अंदर गर्मी रहती है लेकिन घर के बाहर आप जितना वॉकिंग करो आपका मन नहीं भरेगा, इतना अच्छा क्लाइमेट रहता है शाम के टाइम में। और दिन में तो पूछो मत, दिन में तो सन में जाने लायक नहीं रहता है। और अभी जैसे कि दिन में काफ़ी गर्मी हो रही थी और अचानक से वेदर चेंज हुआ, पूरा तूफान आया एंड तूफान आने के बाद से थोड़ी सी हल्की सी बूंदाबांदी हुई और अब जो है वेदर काफ़ी सुहाना, बहुत ही प्लेजेंट हो गया है। तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। अभी अभी बाहर घूमने में बहुत ही मज़ा आ रहा है, सारे बच्चे नीचे निकल के खेल रहे हैं। आइए दिखाती हूँ मैं बाहर बाकी के सीन, बाकी के व्यू। बच्चे नीचे खेल रहे हैं।